Good morning, everyone. Today we are going to read a story, and this story is about a king and a builder. So let's start our story. Once there was a king who loved to hear the sounds of bells so much that he told his builder to build him a fine bell tower. तो एक बार एक ऐसा राजा होता है, वो क्या करता है, उसे ना साउंड, जो बेल की साउंड्स होती हैं वो बहुत अच्छी लगती है, और वो अपने बिल्डर को बोलता है कि एक अच्छा सा बेल टावर बना दे. द बिल्डर सेट ऑफ टू गेट ब्रिक्स एंड सीमेंट एंड वुड एंड बेल्स while the king sat by his window enjoying the sound of birds twittering and children singing. तो बिल्डर क्या करता है, अपना काम करना शुरू कर देता है. तो सेट ऑफ का मतलब यहाँ पर है किसी काम को शुरू करना. तो वो क्या करता है, ब्रिक्स को लेकर आता है, ईंटों को लेकर आता है, सीमेंट को और लकड़ियों को एंड बेल्स को. और उस टाइम पे वाइल जब किंग क्या कर रहा होता है, आराम से बैठ जाता है अपनी विंडो पर और इन्जॉय करता है पक्षियों और बच्चों की साउंड को, बच्चों की आवाज़ को. तो ट्विटरिंग का मतलब है यहाँ पर चहचहाना. सडनली देयर वॉज अ स्क्रीचिंग स्क्रैचिंग साउंड नाउ नॉइस. सडनली अचानक क्या होता है, वहाँ पर एक स्क्रीचिंग स्क्रैचिंग साउंड आती है. अब स्क्रीचिंग का मतलब होता है चिल्लाना, जैसे स्क्रीम मीन्स स्क्रीचिंग. ओके, तो मीनिंग आर सेम. एंड स्क्रैचिंग का मतलब यही है, जब हम फ्रिक्शन करके किसी चीज़ को खरूचते हैं, खरूचन बोलते हैं इसको हिंदी में, तो उस नॉइस को हम बोलते हैं स्क्रैचिंग साउंड. व्हाट्स दैट रैकेट गोइंग ऑन हेयर. अब जो राजा होता है वो क्राई करता है, क्राइड द किंग. ये कौन सी ऐसी कोलाहल चल रहा है, कोलाहल मीन्स शोरगुल चल रहा है यहाँ पर. आई एम सॉइंग द वुड टू होल्ड द टावर आंसर द बिल्डर. अब बिल्डर आंसर करता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, जो सॉ है उसके साथ उसको वुड को काट रहा हूँ. और क्या किस लिए काट रहा हूँ, ताकि वो टावर को होल्ड कर सके. देन यूज़ पेपर इंस्टेड ऑफ वुड. तो वो बोलता है वुड की जगह तुम पेपर यूज़ कर लो. बट द बिल्डर बिगेन बट द किंग वुड नॉट लिसन. अब किंग, बिल्डर बोलता है परंतु पर किंग क्या करता है, उसकी बात को सुनता नहीं. यू मस्ट डू एज आई से ही सेड. अब वो बोलता है कि जो मैं बोलूँगा वही तुम्हें करना होगा. ही वेंट बैक टू हिज विंडो टू हेयर द बर्ड्स चिर्प एंड रिवर सिंग. अब राजा क्या करता है, दोबारा से बर्ड्स की जो चिर्प है, जो चींची है, उसको सुनना शुरू कर देता है. और जो रिवर की साउंड है, सिंग कर रही है जो रिवर की आवाज़ आ रही है पानी बहने की, उसको सुनने लगता है. सडनली देयर वॉज अ स्क्रैपिंग नॉइस. अब स्क्रैपिंग नॉइस इज सेम, स्क्रैचिंग साउंड जो हम बोल रहे थे वो सेम है, खूचन की जो साउंड होती है वो आ जाती है. अग द क्राई ही क्राइड व्हाट्स द हॉरिबल नॉइस. अब फिर से वो बोलता है कि ये क्या है, ये कौन सी हॉरिबल, बहुत ज़्यादा भयानक, ये कौन सा भयानक शोर है. आई एम मिक्सिंग सीमेंट टू होल्ड द ब्रिक्स टुगेदर सेट द बिल्डर. अब बिल्डर बोलता है कि मैं तो सिंपली ही सीमेंट को ब्रिक के साथ मिक्स कर रहा हूँ, ताकि वो दोनों को होल्ड, वो एक दूसरे को होल्ड कर पाएँ. यूज़ समथिंग क्वाइटर शाउटेड द किंग. यूज़ कॉटन वुल. अब बोलता है कि उससे कोई जो चुपचाप काम कर सके ना, ऐसी कोई चीज़ यूज़ करो. और किंग क्या करता है, शाउट करता है, चिल्लाकर बोलता है उसको, और बोलता है यूज़ कॉटन वुल, कॉटन वुल को यूज़ करो. बट दैट वॉन्ट होल्ड द ब्रिक टुगेदर कंप्लेन द बिल्डर. अब परंतु वो ऐसा होल्ड नहीं कर पाएगी, ब्रिक को होल्ड नहीं कर पाएगी आपस में, वो कंप्लेन करता है. कौन, बिल्डर. पुट सम ग्लू ऑन इट. तो वो बोलता है कि ग्लू लगा लो. सजेस्टेड द किंग. किंग उसको सजेशन देता है कि तुम उसके ऊपर ग्लू लगा लो. सो दैट द बिल्डर यूज ग्लू एंड द किंग वेंट बैक टू लिसन टू द नाइस क्वाइट साउंड ही लाइक्ड. अब बिल्डर क्या करता है, ग्लू को यूज़ करता है, और किंग वापस चला जाता है अपनी जो क्वाइट साउंड थी, जो उसे सुनने चला जाता है. जस्ट देन देयर वाज अ रैटलिंग चेंजिंग नॉइस. अब फिर से वहाँ पर क्या होता है, एक भयानक सा चेंजिंग साउंड आती है, क्लैंगिंग साउंड आती है, जैसे एक तेज साउंड होती है ना, एक नॉइस होता है वो. व्हाट्स दैट ड्रेडफुल नॉइस. अब वो बोलता है ये कौन सा भयानक शोर है. वी आर पुलिंग
अप द बेल्स विथ चेन्स सेड द बिल्डर। अब बिल्डर बोलता है कि हम क्या कर रहे हैं, पुल करें, ऊपर को खींच रहे हैं बेल को विद द चेन। मच टू लाउड सेड द किंग, यूज स्ट्रिंग। अब किंग बोलता है चेन की जगह तुम क्या यूज़ करो, स्ट्रिंग्स को यूज़ करो। बट स्ट्रिंग वोंट होल्ड अप द बेल वेल्ड द बिल्डर। अब बिल्डर भी चिल्लाना शुरू कर देता है, जोर से बोलता है कि ये जो बेल है वो होल्ड नहीं, जो स्ट्रिंग है वो होल्ड नहीं कर पाएगी बेल को। डू इट विथ स्ट्रिंग्स। तो बोलता है नहीं, कमांडेड द किंग। अब किंग उसको ऑर्डर दे देता है, कमांड कर देता है कि उसको क्या करना पड़ेगा, स्ट्रिंग ही यूज़ करने पड़ेगी इंस्टेड ऑफ चेन। सो द बिल्डर यूज स्ट्रिंग। अब बिल्डर क्या करता है, स्ट्रिंग को यूज़ करता है। सून द टावर वॉज फिनिश्ड, द बेल्स वर इन प्लेस। अब जल्दी ही क्या होता है, बिल्डर क्या करता है, स्ट्रिंग को यूज़ कर लेता है और जल्दी ही टावर फिनिश हो जाता है, बन जाता है। जो बेल होती है वो अपने प्लेस पर पहुंच जाती है। देयर यू आर सेड द किंग। किंग बोलता है देखो हो गया ना, आई टोल्ड यू पेपर वॉज गुड एज वुड एंड स्ट्रिंग वॉज स्ट्रॉन्ग इनफ टू होल्ड द बेल्स एंड कॉटन वुल वुड होल्ड द ब्रिक्स। अब वो कितना फुलिश होता है, वो बोलता है कि जो मैंने तुम्हें पहले ही बोला था कि पेपर गुड है, जैसे वुड होती है उतने ही गुड क्या है, पेपर भी उतना ही अच्छा है। स्ट्रिंग क्या है, स्ट्रॉन्ग इनफ है किसी भी बेल को होल्ड करने के लिए। कॉटन क्या है, वो क्या है, कॉटन वुल है, वुड होल्ड द ब्रिक्स, और वो ब्रिक्स को होल्ड कर सकती है। दिस इज़ ऑल फॉर टुडे, वी विल कंटिन्यू दिस स्टोरी नेक्स्ट टाइम। थैंक यू।